मैं अलार्म घड़ी हूँ, हर सुबह नई शुरुआत की याद दिलाती हूँ। मेरी आवाज कभी तेज लगती है पर मैं कॉफी हूँ, बिजली सी दौड़ती, नींद की जंजीरें तोड़ती हूँ। एक ही घूंट और देखो। I am a smartphone, holding the world of information. I also know in how to show the pact. मैं टूथब्रश हूँ, छोटी सी आदत पर बड़ा असर। रोज सफाई से ही मजबूती बनती है, लापरवाही मुस्कान छीन सकती है। मैं पर्दा हूँ, रोशनी को अंदर आने देता हूँ। अंधेरा हटता है तो नजर साफ होती है। हर दिन उजाले से शुरू